हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज वीडियो बनाने का कोई ख़ास मूड नहीं था, बट एक्चुअली हुआ ये कि मेरी एक फ्रेंड है जो यहाँ से थोड़ी दूर पर रहती है और शी नीड माय हेल्प। एक्चुअली वो अकेली है, अभी फ़िलहाल घर पे उसके कोई नहीं है और उसने हेल्प पूछा है मुझसे। उसने बोला है कि उसे कुछ ज़रूरी चीज़ों की ज़रूरत है, तो आई हैव टू गो। आई नो कि अभी इस वक्त निकलना नहीं है बाहर, बट शी इज़ ऑल्सो अ फ्रेंड और शी नीड मी, और उसको मेरी ज़रूरत है तो जाना पड़ेगा। एंड मैंने सोचा जब घर से तो निकलना सब कुछ बंद पड़ा है और जब जा ही रहे हैं तो क्यों ना मैं आपको भी मेरे साथ ले चलूँ। मैंने सोचा मैं फटाफट रेडी होके आ जाती हूँ, उसके बाद हम साथ में चलेंगे। ओके फ्रेंड्स, सो वी आर रेडी टू गो। अभी हम जाने को तैयार हो चुके हैं और बस निकलने ही वाले हैं, तो बाकी की शूटिंग मैं रास्ते पे कर लूँगी। तो हम निकल चुके हैं और अब घर की गलियों से निकल रहे हैं अभी फ़िलहाल। बहुत जल्द हम एक लॉन्ग रूट पर आ जाएंगे। अभी थोड़ी सी ट्रैफिक है, तो मैं थोड़ी देर बाद वापस आती हूँ कैमरे पर। ओके सो दोस्तों, ये जो है ट्रेन की पटरी है। आई थिंक यहाँ पर रेलवे स्टेशन है। मैं कंफर्म नहीं हूँ, पर ये जो है ट्रेन की पटरी है, इतना तो कंफर्म है, वो दिख रहा है मुझे। और ये हम चल पड़े हैं अपने रास्ते पे और ये रहा रास्ता, आप देख सकते हो। मुझे इस रास्ते की सबसे ख़ास बात ये लगती है ना कि इसके अगल बगल में एकदम पानी के साथ भरा हुआ है, तो वो बड़ा अच्छा लगता है देखने में। सिनेरिक व्यू सा आता है, सो बहुत अच्छा लगता है वो देखने में। आप भी देख सकते हो। ये कोई जगह है, ये कोई जगह है। हम यहाँ पर आ गए हैं और यहाँ थोड़ी देर के लिए रुक रहे हैं, और मतलब रोड पूरी खाली मिली हमें और पूरा जो नज़ारा है अगल बगल का एकदम खूबसूरत सा है। और यहाँ पर पानी जो है बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, तो हमने सोचा कि ये आप देख सकते हो, दिस लुक सो नाइस। अभी सनसेट भी होने वाला है, बहुत जल्द सनसेट भी होने वाला है अभी, तो ये और खूबसूरत लगने वाला है। हम सोच रहे हैं थोड़ा सा फ़ोटो शूट वगैरह कर लें, तो आप भी देख सकते हो। सच में ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो देखा आपने, ये कितनी खूबसूरत जगह है और हम सोच रहे हैं कि यहाँ थोड़ी देर फ़ोटो शूट वगैरह कर लेते हैं। तो मैं थोड़ी देर के लिए कैमरे को स्विच करूँगी और मैं आगे का अपडेट देती रहती हूँ आपको। फ़िलहाल मैंने जो दिखाया वो सच में अच्छी थी। आप मुझे ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको। तो अभी एक और वैसे ही मतलब लॉन्ग सा कुछ है, मतलब लंबे सा कुछ है, यहाँ पे पानी के बीच में ब्रिज सा है, तो वहाँ पे फिर से आए हैं। इस वाले में भी ज़्यादा अच्छा दिख रहा था और मतलब वॉक करने के लिए बहुत अच्छा था, तो हमने सोचा कि थोड़ा इस पर वॉक कर लेते हैं। मैं आपको भी दिखाती हूँ, ये भी वैसे ही है, बहुत खूबसूरत है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी दिन बाद बाहर निकले हैं। मैं आपको दिखाती हूँ।
क्योंकि सनसेट के साथ कुछ फ़ोटोज़ ले लेती हूँ। मैं आपको फिर से वापस कैमरे पे मिलती हूँ, तब तक वेट कर लीजिए आप। मैंने कुछ क्लिक्स कर ली हैं, बाहर आई हूँ। आई एम फीलिंग लाइक इट्स अंडमान, तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। नहीं साउंड आपको ठीक से आ रही है कि नहीं, बिकॉज मैंने यहाँ पे मैं माइक लाना एकदम से भूल गई और मुझे ज़ोर से बोलना पड़ रहा है, और हालांकि हवा भी उतनी तेज़ी से मेरे मुंह पे आ रहा है, पर मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हो मैं कितना एंजॉय कर रही हूँ। और एक बात बता दूँ, यहाँ पर भी रश नहीं है, भीड़ नहीं है, तो हम बहुत सेफ़ हैं यहाँ पर, ऐसा फील हो रहा है। मैं आपको एक बार 360 डिग्री दिखा देती हूँ मेरे साथ। है ना खूबसूरत? मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये। सॉरी मैं बार बार बोल रही हूँ, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, बिकॉज सच में बहुत अच्छा लग रहा है ये। यहाँ से जाने का नहीं मन कर रहा, बट हम निकले किसी और काम से हैं, तो हम अभी आगे निकल चुके हैं, आगे जा रहे हैं, और मैं आपको आगे का दिखाती हूँ। और फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात क्या लग रही है पता है आपको? वो ये कि हम जिन जिन जगह पे मतलब थोड़ा सा भी रुक रहे हैं ना, वहाँ पे रश बिल्कुल भी नहीं है। 2 या 3 लोग ही हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है ये देख के। मतलब भीड़ काफ़ी कम है ना, तो ज़रा सा सेफ्टी सा फील होता है। और एक तो काफ़ी दिन बाद निकले हैं, तो ऑब्वियसली थोड़ा सा डर तो होगा ही। और एक साइड लिखा हुआ है बेरी पोर्ट। यहाँ पे 2 वेज है, 2 रास्ते हैं, जो एक जाता है रोज़ी पोर्ट की तरफ, हम जहाँ जा रहे हैं, और दूसरा ये जो है ये बेरी पोर्ट की तरफ है। फिलहाल हम रोज़ी पोर्ट की तरफ जा रहे हैं, और देखते हैं आगे क्या है। काफ़ी तेज़ी से चलती है, तो ये बहुत अच्छी बात है, पर मेरे रिकॉर्डिंग में बहुत दिक्कत कर रही है ये। बट वैसे आप इंजॉय करने आओ तो बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब बहुत हवा, मतलब बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे। सो फ्रेंड्स, ये हम अभी आ गए हैं रोज़ी पोर्ट पर, और ये कुछ ऐसा है, बोलते हैं यहाँ के लोग ऐसा बोलते हैं कि ये पानी जो है ना, अभी जो पीछे जा चुका है, आई थिंक अभी लो टाइड हो गया है, तो बोलते हैं कि ये पूरी यहाँ तक आ जाती है, एंड तक यहाँ तक आ जाती है, और बहुत अच्छा भी लगता है वो जब पानी यहाँ तक आ जाता है। और बट फ़िलहाल तो पीछे है पानी, जो कि हम नहीं देख पा रहे हैं अभी। सो फीलिंग सैड कि हम नहीं देख पा रहे हैं, अभी दूर हो गया पानी थोड़ा सा। फिर भी आप देख लीजिए यहाँ की खूबसूरती कैसी है। ये कुछ लोग हैं जो हमारे जैसे टहलने निकले हैं, बट डेफिनेटली अभी इस टाइम पे निकलना नहीं चाहिए। बट हम तो किसी काम से निकले थे, हमने सोचा ऐसे ही थोड़ा सा राउंड मार लेते हैं।
सनसेट हो चुका है, वरना मैं यहाँ से तो दोस्तों ये थी रोज़ी पोर्ट की कुछ झलक जो मैं आप लोगों को दिखाना चाहती थी। और हवा इतनी तेज़ चल रही है ना कि मेरे हाथ से कैमरा गिर रहा है बार बार। मेरा फ़ोन गिर रहा है एक्चुअली, मैं भी नहीं गिरा सकती हूँ, ये मैंने अभी जस्ट न्यू लिया है। और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, ये ठंडी ठंडी हवा चल रही है। सॉरी मैं आपको बार बार बोल रही हूँ मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे एक्चुअल में अच्छा लग रहा है। काफ़ी दिन बाद निकली हूँ बाहर तो ऑब्वियसली। और वैसे जगह काफ़ी अच्छी है, बस पानी ज़रा दूर हो गया, वरना मैं मुझे थोड़ा और अच्छा लग जाता ये। बाकी सब तो सही है, आप देख सकते हो। है ना खूबसूरत। सो मैं सोच रही हूँ तो यहाँ पर भी कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कर लेती हूँ और यहाँ से फिर हम रिटर्न जाएंगे। तो आने का मैंने पूरा आपको दिखाई दिया ऑलरेडी, रास्ते का मैंने दिखाई दिया, तो वापस जाते वक्त और क्या ही दिखाऊँ आपको, बस वही था रास्ता। तो जो भी खूबसूरत चीज़ें थी मैंने सब कुछ आपको दिखा लिया, ग्रीनरी वगैरह जो भी था सब दिखा दिया। होप गाइस आप लोगों को अच्छा लगा होगा दोस्तों कि मैंने जो छोटा सा एक शेयर करा है आप लोगों को मेरे साथ। वैसे मुझे तो बड़ा अच्छा लगा काफ़ी दिन बाद निकलने के बाद। तो मैं सोचा कि आप भी मेरी जैसे बोर हो रहे होंगे घर पे, तो मैं थोड़ी देर के लिए निकली थी, तो मैंने सोचा आपको भी दिखा देती हूँ कि मैं बाहर का नज़ारा आप भी देख लो। आप देख सकते हो हवा इतनी तेज़ी से चल रही है कि मुझे लग रहा है मैं खुद उड़ने वाली हूँ पीछे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा तो ज़रूर मुझे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल पे भी प्रेस कर दीजिएगा। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।